हेलो बच्चों बच्चों देखो देखो, आज तो बहुत तेज तूफान आया। और देखो बच्चों, इस हेलीकॉप्टर के फैन को उड़ाकर साथ ले गया। बच्चों अब ये बिना फैन के कैसे उड़ पाएगा। चलो चलो बच्चों, हम हेलीकॉप्टर के फैन को ढूंढने चलते हैं। चलो बच्चों, हम जंगल चलते हैं। चलो चलो। अरे अरे ये देखो बच्चों, यहाँ तो मिनी ट्रैक्टर की ट्रॉलियाँ और बच्चों टायर है। अरे अरे लगता है बच्चों तूफान मिनी ट्रैक्टर की ट्रॉलियाँ और मिनी ट्रैक्टर को साथ उड़ाकर ले आया। चलो चलो बच्चों, हम इस पेड़ पर देखते हैं। लगता है बच्चों तूफान सारे मिनी ट्रैक्टर को उड़ाकर पेड़ पर ले आया। चलो चलो बच्चों, हम पेड़ पर देखते हैं। अरे अरे ये देखो बच्चों, ये रहे हमारे ट्रैक्टर और गाड़ियाँ। देखो देखो बच्चों, तूफान इतना तेज था कि बच्चों देखो सारी ट्रैक्टर और गाड़ियाँ इस पेड़ पर आ गए। चलो चलो बच्चों, अब जल्दी जल्दी से इन सभी ट्रैक्टर गाड़ियों को पेड़ से नीचे उतार लेते हैं। ये देखो बच्चों, ये तो हमारा फोर्ड ट्रैक्टर है। देखो देखो बच्चों, तेज तूफान की वजह से फोर्ड ट्रैक्टर उड़कर पेड़ पर लटक गया। चलो बच्चों, अब हम आगे स्वराज ट्रैक्टर को नीचे उतारते हैं। ये देखो बच्चों, ये रहा हमारा स्वराज ट्रैक्टर। चलो बच्चों, अब हम स्वराज ट्रैक्टर को भी नीचे उतार लेते हैं। चलो चलो बच्चों, अब हम डंपर ट्रक को इस पेड़ से नीचे उतारते हैं। ये देखो बच्चों, ये रहा डंपर ट्रक। देखो बच्चों, हमारी इतनी सुंदर सुंदर गाड़ियों को तूफान उड़ाकर साथ ले आया। चलो चलो बच्चों, अब हम आगे देखते हैं। अरे अरे ये देखो बच्चों, ये तो हमारा HMT ट्रैक्टर है। देखो बच्चों कितना प्यारा। चलो बच्चों, हम इसको भी इस पेड़ से नीचे उतारते हैं। बच्चों, हमें हेलीकॉप्टर का फैन क्यों नहीं मिल रहा? पता नहीं बच्चों, तूफान हेलीकॉप्टर के फैन को कहाँ उड़ा ले गया। अरे अरे ये देखो बच्चों, ये तो थार गाड़ी है। देखो बच्चों कितनी सुंदर। चलो बच्चों, हम थार गाड़ी को नीचे उतार लेते हैं। चलो चलो बच्चों, अब हम हेलीकॉप्टर के फैन को ढूंढते हैं। अरे अरे ये देखो बच्चों, ये रहा हेलीकॉप्टर का फैन। चलो बच्चों, हम जल्दी जल्दी से हेलीकॉप्टर के फैन को नीचे उतार लेते हैं और बच्चों हेलीकॉप्टर में फिट कर देते हैं। ये देखो बच्चों, हमने तो हेलीकॉप्टर के फैन को फिट कर दिया। देखो देखो बच्चों, हेलीकॉप्टर कितना सुंदर लग रहा है। चलो बच्चों, अब हम इन सभी गाड़ियों के व्हील को फिट कर लेते हैं। चलो चलो बच्चों, हम सबसे पहले फोर्ड ट्रैक्टर के व्हील को फिट करते हैं। ये देखो बच्चों, हमने तो फोर्ड ट्रैक्टर के व्हील को फिट कर दिया। चलो बच्चों, अब हम इसकी ट्रॉली को भी अटैच कर देते हैं। चलो चलो बच्चों, अब हम स्वराज ट्रैक्टर के व्हील को अटैच करते हैं। ये देखो बच्चों, हमने तो स्वराज ट्रैक्टर के व्हील को फिट कर दिया। चलो बच्चों, अब हम इसकी ट्रॉली को अटैच कर देते हैं। ये देखो बच्चों, हमने स्वराज ट्रैक्टर की ट्रॉली को अटैच कर दिया। चलो चलो बच्चों, अब हम HMT ट्रैक्टर के व्हील को फिट करते हैं। ये देखो बच्चों, हमने तो HMT ट्रैक्टर के व्हील को फिट कर दिया। चलो बच्चों, अब हम HMT ट्रैक्टर की ट्रॉली को अटैच कर देते हैं। चलो चलो बच्चों, अब हम थार गाड़ी के व्हील को फिट कर लेते हैं।
ये देखो बच्चों, हमने तो थार गाड़ी के व्हील को फिट कर लिया। तो देखो बच्चों, आज तो तूफान इतनी सारी गाड़ियों को उड़ा लाया था और बच्चों इन गाड़ियों को पेड़ पर लटका दिया। और देखो देखो बच्चों, हमने तो हेलीकॉप्टर के फैन को भी ढूंढ लिया। देखो देखो बच्चों, कितना सुंदर हेलीकॉप्टर है। चलो चलो बच्चों, अब हम इन सभी ट्रैक्टर गाड़ियों और हेलीकॉप्टर को लेकर घर चलते हैं। चलो बच्चों, बाय बच्चों।